To start things off, I'd like to invite good evening, everyone. Members of the Indian Rugby Board, Mr. Rahul Bose and Mr. Jared Prabhu, our partners and sponsors, Society General, Odisha Government, KIT, Blade, Fast Enough, and the AB Targeting Performance Centre. Members of the media and members of the Indian National Rugby Team. Welcome and thank you for joining us today for the felicitation ceremony of the Indian National Under 18 Girls Sevens Team that has recently returned from the Asia Rugby Competition in Uzbekistan. It is a proud day for Rugby India and for our country, and we salute the achievements of these young girls. It is truly commendable what these girls have achieved in this short span of time and marks the first milestone of many as part of our vision and plans leading up to the LA Olympics 2028. My congratulations to these young athletes. They've punched way above their weight. They have represented our country with pride, passion and skill and have shown us all what champions are made of. Well done, girls. For all your efforts, the details will be shared shortly. This is to the rugby players. We have with us our Honorable Minister, Sports and Youth Services, Electronics and IT, Government of Odisha, Sri Tushar Kanti Behera Ji. Similarly, we have with us respected Mr. Vinil Krishna Ji, IAS, and also respected our President of the India Rugby, Auja Ji, and also respected Rahul Bose Ji, and respected General Prabhu Ji, and also respected Nasir Hussain, and my dear Upendra Mahanti, Secretary of the Odisha Rugby Football Association, and all the other respected invited persons presented, respected press persons both from Electronic Print Media and other members from the Rugby India and our Odisha, and finally, definitely, our all the lovable players from this Rugby India present here. So it has been a very great pleasure on our part to convey the good wishes, congratulations, everything. Badhai ho sir, jitna player yahan baithe ho, hum log yahi par aap log ko wish kiye the jaane se pehle. To abhi hum log fir itna dekh ke khushi ho rahe hain, aap log Bharat ke liye, Odisha ke liye garv leke aaye hain and silver medal jeet ke aaye hain Asia Rugby mein. Bahut bahut badhai ho. इस सिलसिले में डेफिनेटली रग्बी इंडिया प्रेसिडेंट एंड सीईओ नसीर हुसैन जी एंड अदर टीम्स एंड पर्टिकुलरली राहुल बोस जी को बहुत बहुत हम लोग आभार व्यक्त करेंगे टू द अंडर 18 द नेशनल रग्बी टीम ऑन बीइंग सिल्वर मेडलिस्ट एट द रीजनरेशन सेवन रग्बी चैंपियनशिप इन ताशकेंट यू प्लेड ब्रिलियंटली एंड मैग्निफिसेंटली गॉट We are very proud of this achievement. You have shown grit, speed, skill, and fierce determination. I'm sure this is the start of a new journey. In the coming years, you will all make history. Odisha will continue to partner with Rugby India and support this endeavor. All the best. Lavanya, lighting vending kitchi janla bhi hai. Tarulata, Mama Naik, Nirmalya, Aarti, Sapna, Nikita, and Shonali. Thank you.
kindly hand over this to the captain of the Indian team. भाई कैमरा थोड़ा करो भाई कैमरा थोड़ा को भाई टेल भाई कैमरा भाई हां कॉल कर अरे केकटा तो ऊपर गया देखु सर्वप्रथमें रग्बी अंडर 19 जो टीम अच्छी सेवेन्स टीम जो मैंने उज्बेकिस्तान ने सिल्वर मेडल जीतिके आसछन्ति समस्त खेलाड़ी मानक बहुत बहुत शुभेच्छा अभिनंदन जनाऊँ आज राज्य सरकार तरफ जो फेलिसिटेशन प्रोग्राम था केवल खेलाड़ी मानक प्रोत्साहन पुरस्कार जोटा मानवर मुख्यमंत्री श्री नवीन पटनायक घोषणा करछन्ति पूरा टीम को 5 लाख टंका जो घोषणा करछन्ति सेटा निश्चित भाव में खेलाड़ी मानक प्रेरणा जगेबो एवं आगामी पीढ़ीर जो खेलाड़ी मैंने रखिंट लक्ष्य रखिंट रग्बी में केवल भारत वर्ष को इंटरनेशनल स्टेज रे रिप्रेजेंट करेंगे ता नुहे से निजपाई गर्व गौरव सम्मान आने आज बाकी जो मैंने स्पन्सर्स और पार्टनर्स थे रग्बी इंडिया समस्त प्रेसीडेट सेक्रेटरी जो मैंने ओडिशा साहय कर विशिष्ट भाव में किट और किस्र प्रतिष्ठाता डॉक्टर अच्युत सामंत आउ रग्बी ओडिशा जो मैंने अच्छा कार्यकर्ता अच्छा नेशनल लेवल जो मैंने प्रेसीडेट सेक्रेटरी समस्त उपस्थित थे बहुत धन्यवाद देवी जो मैंने प्रेरणादायी अच्छा रग्बी प्लेयर मानी विशेष भाव में ओडिशार जो तीन जन प्लेयर अच्छा बहुत बहुत धन्यवाद देवी आगामी दिन में आम ओडिशा प्लेयर्स जो मैंने नेशनल टीम अच्छा से निश्चित भाव में भारत वर्ष और ओडिशा सामान आने वाले आशा कर जो ड्रीम है हमारा जैसे हमने कहा पहले वो 7-8 साल का ड्रीम है ये तो पहला कदम है लेकिन पहले कदम में इतना अच्छा रिजल्ट मिलेगा ये हमने कभी सपनों में नहीं देखा हमने सिर्फ ये विश्वास किया कि प्लेयर के लिए जितना भी आप कर सकते हो आप करो और अगर प्लेयर खुश है फील्ड पे तो रिजल्ट तो आएगा और यू नो क्या कहें वी आर वेरी वेरी फॉर्चुनेट लड़कियों ने इतना अच्छा वहाँ पे खेला है शायद बहुत कम लोगों ने देखा है लेकिन इतने स्किल इतना गट्स जो मेंटल स्ट्रेंथ है कभी नहीं हारने का जो एक जुनून है उनमें मैं सच कहूँ तो सेमीफाइनल के बाद मैं रोने लगा बिकॉज ऐसा मैंने बहुत कम देखा है प्लेयर्स खेलने 40 दिन में यहाँ पे पहुँचे हैं आप लोग को याद नहीं होगा लेकिन 2 साल के लिए लड़कियाँ खेले नहीं वो 15 साल की थी जब वो खेलना बंद किया अब 17 साल की उम्र में 40 दिन प्रैक्टिस के बाद एशियन सिल्वर लेने में ले आने में ये कोई छोटी बात नहीं है इसलिए हमने ये रखा लेकिन ये तो पहला कदम है उस इसके बाद बहुत बहुत लंबा सफ़र है हमारा सिर्फ आप लोगों के सपोर्ट के साथ और बहुत लोगों के सपोर्ट के साथ हम ये नहीं चाहते हैं कि कभी एक दिन के लिए हमारा एनर्जी है जो है वो कम हो जाए हम ऐसे ही करें मेन एंड वुमेन्स कैंप हो रहा है 9 अक्टूबर से भुवनेश्वर में फिर से 1 महीने के लिए अब वहाँ पे देखते हैं उसके बाद जब टूर्नामेंट होगा शायद दुबई में उसके बाद देखते हैं वहाँ पे क्या रिजल्ट ले आएंगे तो ये हमारा दूसरा कदम होगा।